तो स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल WTF14 में। तो आज है हमारे पास TVS की बाइक स्पोर्ट। तो भाई आज हमारे इस बाइक में आई हुई है प्रॉब्लम क्या आई हुई है कि इसकी जो एक्सीलेटर वायर है वो टूट चुकी है। ये देख सकते हो आप, पूरी बाहर निकल चुकी है। तो इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे हम इसको चेंज कर सकते हैं और कैसे इसकी रिप्लेसमेंट होती है। तो चलो करते हैं फिर शुरू। से पहले तो हम इसको खोलेंगे जो यहाँ पे माउंट है लगा हुआ। इस प्रकार से एक नेट खुलेगा और दूसरा नेट यहाँ पे खुलेगा जो वायर के नीचे है प्रॉपर। इस प्रकार से हमारा दूसरा नेट भी खुल जाएगा टीडी फीडी। तो इस नेट को खोलने के बाद हमारी वायर हो जाएगी बिल्कुल अलग, लीवर से या एक्सीलेटर से बोल सकते हो आप। मैं नेट को अलग कर लूँ पहले प्रॉपर करके। ये तार देखो अलग होगी, ये माउंट भी अलग हो गया, ये भी निकल गया बाहर को। ठीक है, तो हम इसमें से इसको तार को निकालते हैं और फटाफट से चेंज करते हैं इस प्रकार से। ये देखो इस प्रकार का ये लगा होता है नट इस पे। तो ये माउंट होता है यहाँ पे कार्बोरेटर पे। तो मैंने इसको खोल दिया देखो बढ़िया करके। तो यहाँ पे हमारे को ये खोलना है जिसको हम नीडल भी बोलते हैं। तो हमारे को ये खोलनी है सबसे पहले। ये पूरे तरीके से जाम हो चुकी है तो इसलिए मैं काट दूंगा इसको प्लास से। ये देखो ये देख सकते हो आप, ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रही। पूरे खींचने पे पूरे जोर से ये निकल नहीं रही, इसलिए मैं इसको यहाँ से कट कर दूंगा। ठीक है, ये देखो इस प्रकार से। और ये हमारा यहाँ पे नीडल निकल चुकी है। ठीक है, बढ़िया करके। ये देखो तार हमारी कट के आ चुकी है बाहर। तो इस प्रकार से ये लगेगा, तार है यहाँ पे और हम इसको इससे निकाल देंगे हैंडल से बाहर। तो इस प्रकार की ये डबल वाली तार है, हम सिंगल वाली तार लगाएंगे इसमें। तो तार कहाँ गई हमारी? तार ये रही है हमारी बढ़िया करके। ये देख सकते हो आप, न्यू तार है एकदम। तो देखो यहाँ से डाल लेंगे हम इसको तार को। ये जो टैंकी है ऊपर से, टैंकी के ऊपर से डाल लेंगे हम इसको ऐसे। ठीक है, तो नीचे से हाथ दे के देखेंगे कि कहाँ पहुँच रही तार। ठीक है, और उसके बाद यहाँ से आ जाएगी हमारे हाथों में तार। ये देखो, ठीक है। और फिर फर्स्ट पे लगाएंगे हम, जो हमने सबसे लास्ट में खोला था वो सबसे पहले लगेगा। ठीक है, ये देख सकते हो आप, इस प्रकार से ये स्प्रिंग यहाँ पे लगेगा। इसको थोड़ा साफ भी कर लेंगे हम, हो सके तो साफ जगह में रख देना भाई। तो ये लगेगा, ये लगेगा सबसे पहले, ये लगेगा। उसके बाद लगेगा हमारा स्प्रिंग इस प्रकार से। ये देख सकते हो आप। फिर हम इस तार को पकड़ेंगे यूँ और यहाँ पे इसको ऐसे लगाएंगे, देखो ऐसे। ये देखो इस प्रकार से ये काम कर रहा है हमारा एक्सीलेटर बढ़िया एकदम स्मूथली। ठीक है, तो हमने आपके सामने यहाँ पे वायर डाल दी है, हाफ काम हो गया है हमारा। ये देख सकते हो आप। ठीक है, तो हम इसको कार्बोरेटर में बिठाएंगे बाद में। पहले हम एक्सीलेटर ऊपर माउंट कर लेंगे, जो यहाँ पे हमारा माउंट है उसमें हम इस तार को लगा लेंगे बढ़िया करके। ये देख सकते हो आप, सबसे पहले हमारे को ये लगाना है जो हमारा लास्ट में खुला था ऊपर से। तो इस प्रकार से ये लगेगा यहाँ पे। ठीक है, तो ये आ गई हमारी तार हाथ में। हो सके तो हमारे को स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इसको बाहर को करना है। ये देखो ऐसे, इस प्रकार से जब हम इसको बाहर को कर देंगे तो उसके बाद इतनी निकाल के इसको हमारे को लगाना है इस लीवर में। ठीक है, लीवर बोल लो चाहे एक्सीलेटर बोल लो। यहाँ पे लगाने के बाद हमें इसको इस तरीके से यहाँ पे माउंट कर देना है। फिर चेक करना है हमारे को कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। लीवर के काम कर रहा है, देखो। ये देख सकते हो आप, स्मूथली काम कर रहा है हमारा एक्सीलेटर। उसके बाद हम कार्बोरेटर में बिठाएंगे इसको, जो हमने नीडल खोला था। इसके हम ध्यान रखेंगे ये जो ये लाइन है, ये प्रॉपर लाइन हमारे कार्बोरेटर में एक बना होता है। देखो ये पिछली साइड को इसके बना हुआ पिन लगी होती है, उंगली डाल के आप चेक कर सकते हो कि राइट साइड या लेफ्ट साइड को बना हुआ है इसमें। उसको आपने इस लाइन में बिठाना है। ठीक है, जो ये लाइन है प्रॉपर इसको इस प्रकार से बिठाना है। ये देखो साफ कर लेना पहले, कचरा नहीं होना चाहिए, नहीं तो बाइक स्टार्ट नहीं होगी आपकी। आपको इस प्रकार से इसको बढ़िया करके बिठाना। उसके बाद इस ढक्कन को इस पर टाइट कर देना है। ये देखो इस प्रकार से बढ़िया करके सीधा चूड़ी चढ़ाना भाई, नहीं तो ख़राब भी हो जाएगा। ये देखो इस प्रकार से इसकी चूड़ियाँ चढ़ा देनी और इसको अच्छे से टाइट कर देना। तो दोस्तों देख सकते हो आप, हमने प्रॉपर तरीके से एक्सीलेटर वायर को माउंट कर दिया है, रिप्लेसमेंट हो चुकी है। नीचे भी हमने प्रॉपर कर दिया है। तो देख सकते हो आप, हमारा 0 गैप है यहाँ पे एक्सीलेटर वायर में। तो हम आपको इसको स्टार्ट करके दिखाते हैं कि एक्सीलेटर काम कर रहा है कि नहीं। ठीक है,
देख सकते हो आप कितना स्मूथली काम कर रहा है हमारा एक्सीलेटर। देख सकते हो आप। ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं नए नए टॉपिक को।